ट्रैक्टर में सस्ती सी मॉडिफिकेशन करवाने के बाद ट्रैक्टर भी बहुत ही शानदार दिखे और अपने बजट में भी आ जाए। सो आज लेके आया हूँ आपके लिए 3 ऐसी मॉडिफिकेशन जिसे देखकर आपके लोग फैन होने वाले हैं। हाँ, तो नंबर 3 पर आती है महिंद्रा की ये वाली मॉडिफिकेशन। इस मॉडिफिकेशन में भाई को 1 से 2 लाख रुपए तो मिनिमम लग गए होंगे। हाँ, तो नंबर 2 पर आती है मैसी की ये वाली मॉडिफिकेशन। इस मॉडिफिकेशन को करवाने के बाद तो आपका गाँव में रुका होने वाला है। ये पड़ जाती है अपन को 2 से 3 लाख रुपए के बीच। नंबर 1 जानने से पहले अगर आप भी किसान के पुत्र हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हाँ, तो नंबर 1 पर आती है न्यू हॉलैंड की ये वाली मॉडिफिकेशन। इस मॉडिफिकेशन को बताने की कुछ बात ही नहीं। इस मॉडिफिकेशन को करवाने के बाद तो आपके लोग फैन होने वाले हैं।